एक रेगिस्तान में एक औरत और एक कुत्ता थी। वो बहुत परेशान थे और वो बहुत ज़्यादा भूखे थे। उनके पास खाने पीने के लिए कुछ नहीं था। उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ मांगी कि उन्हें खाने पीने को कुछ मिल जाए। इतने में ही उन्हें पास से गुजरती हुई गाड़ी नजर आई। उन्होंने गाड़ी की तरफ देखा। गाड़ी से एक औरत और एक मर्द उतरे और उन्होंने उन्हें खाना और पानी दिया। खाना और पानी पीने के बाद उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा किया, लेकिन अफसोस तो उन्हें किसी ने लाइक नहीं किया। लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि वो खुश रह सके।